आज हम करने वाले जी टाइप ग्रिप के लिए जो क्लैंप आता है उस क्लैंप को किस प्रकार से ये दिखने में क्या है, इसका क्वालिटी क्या है, इससे पूरा का पूरा टेस्ट करेंगे। तो यह जो है मलिक कंपनी का है जी ग्रिप, इसको कहते हैं सी ग्रिप भी इसको कहा जाता है। इस प्रकार से प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा काम में आता है। अगर आप भी इसका प्रोडक्ट का देखना चाहते, खरीदना चाहते तो खरीद सकते हैं। इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। यह 2 इंच का है, 50 mm का। इसमें इस पैकेट में टोटल जो है 2 पीसेस है। इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो ये लोकल मार्केट में दोस्तों 100 रुपया में 1 पीस आता है। ध्यान रखिए इसमें 2 पीस है यानी 200 रुपया। अगर ऑनलाइन बाई करने जाइएगा तो ये 250 से 300 एक पीस का पड़ेगा, यानी काफ़ी ज़्यादा हैवी है ऑनलाइन। इसीलिए इस प्रोडक्ट को ऑनलाइन बाय ना करें, आप लोकल मार्केट में इसका पता करें। 100 रुपया में 1 पीस आपको यह मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये प्रोडक्ट वाकई में कैसे और इसकी क्वालिटी कैसे है। तो चलिए इसको खोलते हैं। तो जैसे कि दोस्तों हमने इस प्रोडक्ट को खोल दिया है और इस प्रोडक्ट में इस प्रकार से करके क्लैंप निकल रहा है, जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों ये 2 प्रोडक्ट है, एक यहाँ प्रोडक्ट है और एक यहाँ पर, यानी 2 पीस का ये सेट आता है। 2 पीस यहाँ पर है। आइए 1 बाय 1 करके इसका क्वालिटी को चेक करते हैं, इसमें देखते हैं कि इसकी क्वालिटी क्या है। दोस्तों जैसे कि देख पा रहे हैं ये क्वालिटी काफ़ी अच्छे क्वालिटी में आते हैं दोस्तों। जैसे स्क्रीन पर आप सभी देख पा रहे हैं, यह बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का है, बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही अच्छा है। इसमें आप कुछ भी चीज़ जो है 2 इंची तक, इसका जो साइज़ है 2 इंची यानी 50 mm तक कुछ भी चीज़ यहाँ पर ग्रिप कर सकते हैं, कुछ भी चीज़ आप पकड़ सकते हैं, कुछ भी चीज़ यहाँ पर दोस्तों रख सकते हैं, कुछ भी चीज़ यहाँ पर दबा सकते हैं घिस के यहाँ पर, और इसको हेलम करने के लिए काम में आता है। तो इस प्रोडक्ट को दोस्तों आप बाई करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन बाई करेंगे तो आपको कॉस्टली पड़ जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आप लोकल मार्केट से इसको बाय करें। इसे हम बाय करने का भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएंगे। आप इस दोनों क्लैंप को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। यह काफ़ी दिखने में काफ़ी खूबसूरत है, या जैसे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं काफ़ी खूबसूरत है। मजबूती का बारे में बात करते हैं तो क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी कोई ख़राब भी नहीं है। 100 रुपया में बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का यहाँ पर ग्रिप, जी टाइप का ग्रिप या सी टाइप का ग्रिप हम लोग को यहाँ पर प्राप्त हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि हमने जी टाइप का ग्रिप को करे। अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। आपको ये ग्रिप कैसा लगा दोस्तों नीचे कमेंट करके आप हमें ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।